पहले जब मेरी फ़ाइल लगी थी तो मैंने यहाँ पे एरोप्लेन चढ़ाया था और मन्नत मांगी थी, अगर मेरा वीज़ा लग जाएगा तो मैं शुक्राने के तौर पे फिर आऊँगी और माथा टेकूँगी, फिर से एरोप्लेन चढ़ाऊँगी। तो मैं शुक्राने के तौर पे अब मेरा वीज़ा लग गया, मैं ऑस्ट्रेलिया जा रही हूँ, तो शुक्राने के तौर पे अब मैं एरोप्लेन चढ़ाने आई हूँ। My brother to came here to worship the God so that he can fulfill his needs and go to abroad.